गुड आफ्टरनून दीपक। ओके, सो टुडे स्पेशल क्लास इज अबाउट द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व फॉर द आइडियलाइज्ड मटेरियल्स। दे आर ऑल्सो नोन एज आइडियलाइज्ड स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व्स। नाउ व्हाट डू वी मीन बाय आइडियल मटेरियल्स? आइडियल मटेरियल्स मीन्स दीज मटेरियल्स डू नॉट एग्जिस्ट इन द रियल वर्ल्ड। They are just an assumption. They are just an idealization. ये ऐसे material हैं जो exactly real life में exist नहीं करते हैं, लेकिन different analysis में simplification के लिए हम इन materials को idealize करते हैं, हम इन materials को assume करते हैं. For example, in case of engineering mechanics, we assume that the materials are rigid materials. So rigid material is an ideal material, right? Then perfectly elastic material, perfectly plastic material. These materials are ideal materials. These are just an idealization. किसी ना किसी analysis में analysis को simple बनाने के लिए हम इन assumptions को, हम इन ideal materials को assume करते हैं, idealize करते हैं. तो हम आज के session में देखने वाले हैं कि अगर हम इन materials के लिए stress strain curve draw करें, if we draw the stress strain curve for these materials. For example, rigid material, perfectly elastic material, perfectly plastic material, then how they will look. Now, these are sometimes asked in exams for one mark question. कभी कभी इनके ऊपर वन मार्क के क्वेश्चंस बनते हैं. For example, आपको एक मटेरियल दिया जाएगा. For example, let's say they are giving you perfectly elastic material. They will give four options of stress strain curves and you have to choose the right one. ठीक है, आपको राइट वाला आंसर जो है चूज करना रहेगा कि अगर परफेक्टली इलास्टिक या परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल है तो उसका स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व इनमें से कौन सा होगा. ठीक है, तो काफी सिंपल टॉपिक है, थ्योरेटिकल टॉपिक है. सो जस्ट सिट बैक, रिलैक्स एंड जस्ट वॉच हाउ द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व फॉर डिफरेंट आइडियल मटेरियल इज ड्रॉन. ओके, नाउ बेटा बिफोर वी स्टार्ट, इफ यू हैव नॉट ज्वाइंड द टेलीग्राम चैनल टिल नाउ, प्लीज ज्वाइन राइट नाउ. अपने टेलीग्राम ऐप पे जाइए और अप्रूव 10 सर्च कीजिए एंड ज्वाइन दिस टेलीग्राम चैनल सो दैट यू डोंट मिस एनी ऑफ माय क्लासेस. ठीक है, नाउ स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व्स यूजुअली आर ड्रॉन इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द बिहेवियर ऑफ मटेरियल एंड इन ऑर्डर टू फाइंड द मटेरियल प्रॉपर्टीज. स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व ड्रॉ करने के पीछे हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होता है? द ऑब्जेक्टिव बिहाइंड ड्रॉइंग द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व इज टू फाइंड द मटेरियल प्रॉपर्टीज and to understand the behavior of the material, right? So hum kya karte hain, usually hum ek standard shape and size ka specimen bana lete hain. Jis bhi material ka aapko stress strain curve draw karna hai, for example let's say I want to draw the stress strain curve of mild steel, so I will make a specimen out of mild steel. I will make a standard specimen out of mild steel and then this specimen is attached to the universal testing machine and then we start applying the load, right? Usually the stress strain curves that we study are under tension. So hum ek aisa tensile load lagate hain specimen ke upar and then we study the stress strain behavior of the material, right? तो हमें दो टाइप के यूजुअली स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व्स पढ़ने होते हैं. वी यूजुअली ड्रॉ द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व फॉर डक्टाइल मटेरियल्स एंड फॉर ब्रिटल मटेरियल्स. नाउ आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड व्हाट विल बी द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व फॉर डक्टाइल एंड ब्रिटल मटेरियल, राइट? डक्टाइल मटेरियल के लिए यूजुअली द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व लुक्स लाइक दिस. इनिशियली द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व इज लीनियर, देन ड्यू टू स्ट्रेन हार्डनिंग इट गोज अप एंड देन ड्यू टू नेकिंग इट कम्स डाउन. So this is the stress strain behavior of a typical ductile material. एक typical ductile material का जो stress strain curve है वो कुछ ऐसा बनता है, right? Now brittle material में there is no strain hardening, there is no necking. So brittle material का अगर हम stress strain curve बनाएंगे, so initially it is elastic, then it becomes something like this, and then it is broken, right? So this is the stress strain curve of a brittle material. ठीक है, तो जो रियल लाइफ मटेरियल्स हैं, द एक्चुअल मटेरियल्स,
उनके लिए इफ वी ड्रॉ द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व इट विल लुक समथिंग लाइक दिस. ओके सो दीज मटेरियल्स आर रियल मटेरियल्स. ओके नाउ वी हैव आइडियल मटेरियल्स. आइडियल मटेरियल्स मीन्स विच डू नॉट एग्जिस्ट इन द वर्ल्ड. ऐसे मटेरियल जो रियल लाइफ में एग्जिस्ट नहीं करते हैं लेकिन लेकिन हम किसी ना किसी एनालिसिस में इन मटेरियल्स को अज्यूम करते हैं, आइडियलाइज करते हैं. तो अब इन आइडियल मटेरियल्स का अगर हम स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व बनाएं तो कैसा दिखेगा, अब हमको ये देखना है. हेलो एवरीवन, वेलकम एवरीवन, प्लीज जॉइन एंड प्लीज वॉच दिस लेक्चर वेरी केयरफुली बिकॉज यू कैन एक्सपेक्ट थ्योरी क्वेश्चन फ्रॉम दिस टॉपिक. ठीक है, एक मार्क का थ्योरी क्वेश्चन आ सकता है इस टॉपिक से, काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से. सो जस्ट सिट बैक एंड रिलैक्स एंड अंडरस्टैंड हाउ द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व ऑफ डिफरेंट मटीरियल्स आर ड्रॉन. ओके यू डोंट हैव टू नोट एनीथिंग डाउन. आफ्टर द लेक्चर एंड्स यू कैन डाउनलोड द पीडीएफ. ठीक है, तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कुछ नोट करने की जरूरत नहीं है बट समझने की जरूरत है ताकि आपको याद रखने में आसानी हो. ठीक है, इफ यू अंडरस्टैंड देन इट विल बी इजियर टू रिमेंबर. ओके सो बेटा फर्स्ट वी विल डिस्कस द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व ऑफ अ रिजिड मटीरियल. नाउ व्हेन आई से रिजिड मटीरियल व्हाट डू आई मीन. रिजिड मटीरियल का कैरेक्टरिस्टिक क्या है, इफ यू नो द कैरेक्टरिस्टिक then you can draw the stress strain curve. So rigid material ka characteristic kya hai? When I say rigid material, what does it mean? Anyone? Rigid material bolne ka matlab kya hai? Stress or strain ka behavior iska kya hoga? Rigid material means no deformation, means epsilon should always be zero. Hai na? Rigid material ka matlab hai, epsilon hamesha kya hona chahiye? Zero hona chahiye, right? एप्सिलॉन जीरो होने का मतलब क्या है? इफ इट इज जीरो, एप्सिलॉन अगर जीरो है तो इसका मतलब कि वी विल गेट अ वर्टिकल लाइन. यस, वेरी गुड, वी विल गेट अ वर्टिकल लाइन लाइक दिस, राइट. अब वर्टिकल लाइन का मतलब क्या है बेटा? वर्टिकल लाइन का मतलब क्या है? यंग्स मॉड्यूलस इज व्हाट? यंग्स मॉड्यूलस इज इनफाइनाइट, राइट. यंग्स मॉड्यूलस अगर आप देखोगे इस मटेरियल का क्या है, द स्लोप ऑफ लाइन गिव्स अस द यंग्स मॉड्यूलस. अब dy by dx में dx क्या हो गया? जीरो हो गया. x में तो सब चीज जीरो है, तो dy by dx में dx इज जीरो, सो द स्लोप इज इंफिनिटी, राइट. सो यंग्स मॉड्यूलस ऑफ रिजिड मटेरियल इज इनफाइनाइट. सो फॉर अ रिजिड मटीरियल इफ यू ड्रॉ द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व you'll get something like this. Now understand beta, don't try to relate this with practical life, okay, because these are not practical stress strain curve, these are just idealized stress strain curve, they will not exist in real world. theek hai, aisa stress strain curve real mein aapko kabhi nahi milega. theek hai, aisa stress strain curve real mein aapko kabhi nahi milega. if the deformation is very small, if the deformation is very small, then you will get a very steep curve. अगर बहुत ही कम deformation है तो बहुत ऐसा steep curve मिलेगा. लेकिन exactly vertical line कभी मिल सकती है क्या? Can you get a exact vertical line in stress strain curve in real life? No. You can have a very steep curve. बहुत steep मतलब इसका Young's modulus बहुत ज्यादा है. Okay, the Young's modulus is very very high, so you will get a very steep curve. But you will not get infinite Young's modulus. So it will not be exactly vertical in real life, but these are not real materials, these are ideal materials. So yahan pe we are seeing that if for an ideal material we draw the stress strain curve, then how it will look. Is it clear? So rigid material ke liye the stress strain curve will be something like this. Okay, so is it clear to everyone? Sabko clear hai ye cheez? हम जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व अभी देख रहे हैं, दे आर आइडियलाइज्ड कर्व्स, ओके, दे आर नॉट रियल कर्व्स. सो डोंट ट्राई टू पुट लॉजिक इनटू दिस कि ऐसा कैसे हो जाएगा, ये कब फेल होगा, डिफॉर्मेशन कैसे जीरो हो सकता है. तो लॉजिक लगाने की कोशिश मत करो क्योंकि ये लॉजिकल है ही नहीं, दिस आर आइडियल कंडीशंस. ओके चलो, सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट आइडियल मटीरियल. द नेक्स्ट आइडियल मटीरियल इज लीनियर इलास्टिक मटीरियल. Now, when I say linear elastic material, what do I mean? Linear elastic material means it is a perfectly elastic material. You can call it a perfectly elastic material. Or agar ek material perfectly elastic hai, to iska matlab kya hai?
If a material is perfectly elastic, what does it mean? इसका मतलब क्या होगा? If a material is perfectly elastic, what does it mean, बेटा? If a material is perfectly elastic, yes, there will be no permanent deformation, there will be no plastic region, there will be no plastic region. तो इसका मतलब क्या होगा? Stress strain curve कैसा बनेगा? Stress strain curve कैसा बनेगा? How the stress strain curve will be drawn? Yes, straight line. Yes, it will be linear. So from zero to fracture, the stress strain curve will be linear. Zero से लेके fracture होने तक stress strain curve कैसा रहेगा? हमेशा linear रहेगा. यानी कि इसमें कभी भी कोई permanent deformation नहीं आएगा. It will always be linear. So this is a perfectly elastic material. Is it clear? Is it clear? Now again I am telling you that this material does not exist in the real world. It is just an assumption. और बेटा ये assumption तो हम लोग हमेशा लेते हैं. Strength of material में आपने हमेशा देखा होगा कि हम ये बोलते हैं कि stress strain का the stresses are always within the proportional limit, right? अक्षय बेटा नहीं बोल सकते रबर का जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है वो ऐसा नहीं बनता है. ठीक है. सो बेटा डू यू अंडरस्टैंड इन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, इन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल वी ऑलवेज से दैट द स्ट्रेसेस आर विद इन प्रोपोर्शनल लिमिट. तो मान लो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में हम कुछ ऐसा मटेरियल अज्यूम करके चलते हैं, राइट? हम स्ट्रेस स्ट्रेन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में जिस भी चैप्टर में इक्वेशन डिराइव करते हैं वहां हमारा पहला अजम्पशन यही रहता है दैट द स्ट्रेसेस आर विद इन प्रोपोर्शनल लिमिट, राइट? सो बेटा वी आर आइडियलाइजिंग द मटेरियल टू बी लीनियर इलास्टिक, है ना? हम लोग लीनियर इलास्टिक मटेरियल को आइडियलाइज करते हैं. हम हमेशा मान के चलते हैं कि स्ट्रेसेस हमेशा लीनियर है. ठीक है. सो दिस इज द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व फॉर अ लीनियर इलास्टिक मटेरियल. इज इट क्लियर? नेक्स्ट देखें. चलो द नेक्स्ट वन इज रिजिड परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल. Now, beta, when I say rigid perfectly plastic, then what does it mean? Initially, it will be a rigid material. Initially, कैसा रहेगा ये? Rigid material रहेगा. ठीक है. तो initially, the curve will be something like this up to yield point. ठीक है. Yield point तक आपको कुछ ऐसा curve मिलेगा. And then after this, it will become perfectly plastic. A perfectly plastic material कौन सा होगा बेटा? Perfectly plastic material कौन सा होगा? When I was explaining power law, I told you what is a perfectly plastic material. Perfectly plastic material का मतलब क्या होता है? Anyone? Perfectly plastic behavior क्या होगा? Perfectly plastic behavior क्या होगा? Yes, it will be a horizontal line. It will be a horizontal line. Deformation under constant load. Very good. Deformation under constant load. So this is a perfectly plastic behavior. Do you understand? This is a perfectly plastic behavior. ठीक है. ये जो behavior आपको दिख रहा है, this behavior is a perfectly plastic behavior. So it is initially rigid, and then after crossing the yield point, it will become perfectly प्लास्टिक. ओके. तो जब भी परफेक्टली प्लास्टिक सुनते हो, परफेक्टली प्लास्टिक का मतलब है यील्ड पॉइंट के बाद द डिफॉर्मेशन विल रिमेन, सॉरी, द लोड विल रिमेन कांस्टेंट, एंड एट कांस्टेंट लोड यू आर गोइंग टू गेट द डिफॉर्मेशन. सो दिस इज अ परफेक्ट रिजिड परफेक्टली प्लास्टिक मटीरियल. इज इट क्लियर? क्या ये चीज क्लियर है? इज देयर एनी डाउट इन दिस? इसमें किसी को कोई डाउट है? Rigid perfectly plastic behavior, crystal clear. Very good. तो बेटा perfectly plastic behavior के ऊपर आपको और भी curves देखने को मिलेंगे. So whenever I say perfectly plastic behavior, then बेटा always draw this, okay, horizontal line, okay. Let's move on to elastic perfectly plastic material. अब elastic perfectly plastic material बोलने का क्या मतलब है? What do I mean by elastic perfectly plastic material? Elastic material मतलब
Yes. Initially, up to yield point, it will remain elastic. Beginning, yield point तक ये elastic रहने वाला है. And after it crosses the yield point, what will it become? After it crosses the yield point, it will become perfectly plastic. So this is elastic, perfectly plastic. Okay. So initially elastic, then it is perfectly plastic. This is rigid, perfectly plastic. Okay. Initially rigid, then perfectly plastic. This is elastic, perfectly plastic. Initially elastic and then perfectly plastic material. Is it clear? तो ये दोनों में अंतर क्लियर है. रिजिड परफेक्टली प्लास्टिक एंड इलास्टिक परफेक्टली प्लास्टिक. यस. ओके. नाउ द नेक्स्ट वन इज इलास्टिक लीनियर स्ट्रेन हार्डनिंग मटेरियल. अब इलास्टिक लीनियर स्ट्रेन हार्डनिंग मटेरियल बोलने का क्या मतलब है? व्हेन आई से इलास्टिक लीनियर स्ट्रेन हार्डनिंग मटेरियल, व्हाट डज इट मीन? इसका क्या मतलब हुआ? इलास्टिक लीनियरली स्ट्रेन हार्डनिंग, इलास्टिक लीनियर स्ट्रेन हार्डनिंग. अंडरस्टैंड बेटा, इनिशियली इट इज गोइंग टू बी इलास्टिक, ठीक है. नाउ आफ्टर यील्डिंग स्टार्ट, स्ट्रेन हार्डनिंग विल स्टार्ट. अब यहां पे परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल में स्ट्रेन हार्डनिंग वॉज जीरो. परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल में स्ट्रेन हार्डनिंग वॉज जीरो, राइट? बट हियर देर विल बी स्ट्रेन हार्डनिंग, बट द स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट विल बी वॉट? स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट क्या हो जाएगा? स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट क्या हो जाएगा? स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट विल बी इक्वल टू, यहां पे स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट कितना होगा? अरे आई हैव एक्सप्लेन दिस इन पावर लॉ. पावर लॉ याद है? पावर लॉ में स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट क्या होगा? परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल के लिए स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट इज जीरो, बट लीनियर स्ट्रेन हार्डनिंग के लिए स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट क्या होगा? यस, द स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट विल बी वन. सो लीनियर स्ट्रेन हार्डनिंग का मतलब होता है दैट ड्यूरिंग द स्ट्रेन हार्डनिंग इट विल रिमेन लीनियर, ठीक है. स्ट्रेन हार्डनिंग के टाइम में भी ये लीनियर है. तो अगर मैं इसका स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व देखूं, यहां पे n की वैल्यू क्या है? 1, ठीक है. आई एक्सप्लेन दिस पावर लॉ, राइट? पावर लॉ बताया था मैंने, सिग्मा टी इक्वल टू के इंटू एप्सिलॉन टी टू द पावर n. तो यहां पे n कितना है? 1. और यहां पे n कितना है? यहां पे n कितना है? यहां पे n इज 0. तो एक्चुअल में 0 और 1 के बीच में स्ट्रेन हार्डनिंग एक्सपोनेंट रहता है. तो आपको कुछ ऐसा कर्व मिलता है, राइट? यू गेट अ कर्व लाइक दिस. आपको कुछ ऐसा कर्व मिलता है एक्चुअल में. एक्चुअल में आपको कुछ ऐसा कर्व मिलता है, राइट? सो दिस इज n इक्वल टू 0, दिस इज n इक्वल टू 1 एंड दिस इज n इक्वल टू लेट्स से 0.3, ठीक है. तो बेटा एक्चुअल कर्व जो है वो ये वाला है, n इक्वल टू 0.3. n इक्वल टू 0 भी नहीं होता है एक्चुअल में, n इक्वल टू 1 भी नहीं होता है. n इक्वल टू 0 मींस देयर इज नो स्ट्रेन हार्डनिंग. स्ट्रेन हार्डनिंग इज 0, सो इट इज परफेक्टली प्लास्टिक. n इक्वल टू 1 मींस देयर इज स्ट्रेन हार्डनिंग बट इट इज लीनियर. एंड एक्चुअल में देयर विल बी n बिटवीन 0 एंड 1, 0.3, 0.4, 0.5, समथिंग लाइक दैट. इज इट क्लियर? इज इट क्लियर? इज इट क्लियर? सबको ये क्लियर है? ये कर्व सबको क्लियर है? बेटा दीज आर द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व फॉर आइडियल मटेरियल्स. आइडियल मटेरियल्स मींस दीज मटेरियल्स आर आइडियलाइजेशन. दे आर नॉट रियल. दे डू नॉट एग्जिस्ट इन रियल लाइफ. दीज टू मटेरियल्स एग्जिस्ट इन रियल लाइफ. ये जो दो मटेरियल के हमने स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व ड्रॉ किए हैं, ये रियल लाइफ में एग्जिस्ट करते हैं. डक्टाइल मटेरियल्स, ब्रिटल मटेरियल्स, इनके स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व रियल लाइफ में एग्जिस्ट कर रहे हैं. ये जो कर्व्स हमने ड्रॉ किए हैं ये लॉजिकल है, ये रियल है. बट बेटा दीज स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व्स विच वी हैव ड्रॉन आर नॉट एट ऑल रियल. दे आर जस्ट एन आइडियलाइजेशन. ओके, तो पहला जो हमने स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व देखा दैट वॉज फॉर अ रिजिड मटीरियल. फॉर अ रिजिड मटीरियल द स्ट्रेन विल ऑलवेज रिमेन जीरो.
so you will get a vertical line in the stress strain curve. ठीक है, and for a linear elastic material the stress will always be proportional to strain. स्ट्रेस जो रहेगा वो हमेशा स्ट्रेन के प्रोपोर्शनल रहेगा. इट विल नेवर बिकम प्लास्टिक. सो यू विल गेट अ स्ट्रेट लाइन इन द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व. देन रिजिड परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल का मतलब क्या है? दैट इनिशियली इट विल बी रिजिड. इनिशियली ये रिजिड रहेगा एंड देन इट विल बिकम परफेक्टली प्लास्टिक. परफेक्टली प्लास्टिक मीन्स, परफेक्टली प्लास्टिक मीन्स द डिफॉर्मेशन विल इंक्रीज एट कॉन्स्टेंट लोड. कॉन्स्टेंट लोड पे डिफॉर्मेशन मिल रहा है. ठीक है, देन इलास्टिक परफेक्टली प्लास्टिक मटीरियल मीन्स इनिशियली इट विल बी इलास्टिक एंड देन इट विल बिकम परफेक्टली प्लास्टिक. दिस इज रिजिड परफेक्टली प्लास्टिक एंड दिस इज इलास्टिक देन परफेक्टली प्लास्टिक. ठीक है, परफेक्टली प्लास्टिक सुनते ही हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर देना. ठीक है, देन इलास्टिक लीनियर स्ट्रेन हार्डनिंग. इलास्टिक लीनियर स्ट्रेन हार्डनिंग मतलब Initially it will be elastic and then there will be a linear strain hardening. Actual strain hardening is not linear. Actual strain hardening जो होती है वो curve होता है, right? Actual strain hardening में आपको curve मिलता है. Linear strain hardening में आपको एक straight line मिलेगी. और perfectly plastic material means no strain hardening. Okay? So n equals to zero means this. N equal to one means this. But actually n is neither zero nor one. It is between zero and one. So you get a curve something like this. Okay, I hope this topic is crystal clear to everyone. I hope ये topic सबको clear हो गया है. इन topic से आपको एक mark के question आ सकते हैं बेटा. So you need to remember these curves. आपको ये curve याद रखने हैं, लेकिन इनको याद रखना आसान है. If you understand the behavior of the material, if you understand the characteristic of the material, then you can easily remember. है कि नहीं? जैसे परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल का कैरेक्टरिस्टिक आपको पता है कि उसमें कोई स्ट्रेन हार्डनिंग नहीं होगी, आपको कांस्टेंट लोड पे डिफॉर्मेशन मिलेगा. तो यहाँ पे आपको सीधे एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच देनी है. ठीक है, लीनियर स्ट्रेन हार्डनिंग मतलब स्ट्रेन हार्डनिंग के टाइम में भी एक स्ट्रेट लाइन खींच देनी है. ठीक है, इज इट क्लियर? इज इट क्लियर? वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड. ओके, चलो चलो चलो. Now, beta, in the evening also we have a special class. अपने को evening में भी एक special class करनी है. Axial stress in bolt due to bolt preload. Do you understand this topic? Bolt preload का मतलब क्या है? जब हम लोग nut and bolt में connection करते हैं, when we connect the bolt with nut, then what happens? Due to the tightening of nut, the bolt is subjected to a load. है ना? नट को टाइट करने की वजह से बोल्ट में एक लोड प्रोड्यूस होता है. दैट लोड इज कॉल्ड एज बोल्ट प्रीलोड. राइट, दैट लोड इज कॉल्ड एज बोल्ट प्रीलोड. नाउ ड्यू टू दिस बोल्ट प्रीलोड व्हाट विल बी द स्ट्रेस एंड हाउ इट इज कैलकुलेटेड, दैट वी नीड टू सी इन दिस टॉपिक. ठीक है, न्यूमेरिकल टॉपिक है और आज से पहले गेट में इसके ऊपर एक बार क्वेश्चन भी आ चुका है. देयर हैज बीन अ क्वेश्चन फ्रॉम दिस टॉपिक इन गेट. So, beta, we are going to discuss this topic in the evening at 4 p.m. Now, I want you to tell me or kis topic pe aapko special class chahiye so that we can arrange the special classes on those topics. ठीक है? Strength of material से, engineering mechanics से, machine design से कोई भी topic आप बता दो जिसके ऊपर आपको special class चाहिए. बेटा, मोर सर्कल तो अभी YouTube पे ही नहीं हुआ है. मोर सर्कल यूट्यूब पे तो होने दो. मोर सर्कल अभी यूट्यूब पे तो होने दो. मोर सर्कल यूट्यूब पे कराएंगे ना. मोर सर्कल की चिंता क्यों कर रहे हो? मोर सर्कल यूट्यूब पे कराएंगे. मोमेंट ऑफ इनर्शिया के ऊपर गोपाल, आई हैव ऑलरेडी टेकन अ स्पेशल क्लास. ठीक है, ओके. एक्सी के क्वेश्चन पेपर्स के ऊपर करें क्या? Shall we take special class on XE previous year question paper? Strength of material and topic wise, क्योंकि बेटा
if you are from mechanical also, then also you it will be advantageous. ठीक है, अगर आप mechanical के हैं तब भी आपको ये useful रहेगा, क्योंकि आपको अच्छे questions practice करने को मिलेंगे. You will get good questions, good quality questions to practice. Okay, तो आपको इसके ऊपर काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, क्योंकि एक्ससी के पेपर में बहुत अच्छे क्वेश्चंस होते हैं. ओके, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के एक्ससी के जो क्वेश्चंस हैं, अगर आप वो प्रैक्टिस करते हो तो आपके काफी कॉन्सेप्ट्स जो है वो क्लियर होंगे. ठीक है, सो इवन इफ यू आर नॉट गिविंग गेट फ्रॉम एक्ससी, स्टिल दिस क्लास विल बी वेरी यूजफुल फॉर यू. उसके बावजूद भी ये बहुत यूजफुल क्लास होने वाली है, क्योंकि आपको नए और अच्छे क्वालिटी के क्वेश्चन सॉल्व करने को मिलेंगे. ठीक है, तो कल रख लें. शैल वी डू दिस टुमारो? यस, चलो. तो कल मैं 4 स्पेशल क्लासेस प्लान कर रहा हूं, बिकॉज आई हैव सम टाइम टुमारो. तो मैं सोच रहा हूं कि टाइम वेस्ट करने से अच्छा यूटिलाइज कर लिया जाए. सो आई एम प्लानिंग 4 स्पेशल क्लासेस टुमारो. डिफिकल्ट नहीं बोलना चाहिए स्वाति, देखो डिफिकल्ट नहीं बोलो, डिफिकल्ट नहीं लेकिन थोड़े कंसेप्चुअल होते हैं. डिफिकल्ट नहीं लेकिन कंसेप्चुअल होते हैं, मतलब कि सीधे सीधे फॉर्मूले में वैल्यू पुट करके आंसर निकालने वाले क्वेश्चन नहीं है. उसमें थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट यूज करना होता है, थोड़ा सा लॉजिक यूज करना होता है. ओके, तो डिफिकल्ट नहीं बोलेंगे, क्योंकि अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप उनको बना लोगे. ओके, लेकिन अगर आप रट्टा मार के आए हो, फॉर्मूला रट लिया है बस, और फॉर्मूले में बस वैल्यू रखना आता है, तो फिर नहीं बनेगा. ओके, तो अगर वो क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे तो आपके कॉन्सेप्ट और क्लियर होंगे, बिकॉज आपको समझ में आएगा कि उन कॉन्सेप्ट को और अच्छी तरह कैसे यूज करना है. तो वो जो क्वेश्चन है वो काफी कंसेप्चुअल है. ओके, तो ऐसे क्वेश्चन करेंगे हम लोग. स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के टॉपिक वाइज क्वेश्चन उठाते हैं एक्ससी से और उनको सॉल्व करते हैं. कल मैं 4 स्पेशल क्लासेस प्लान कर रहा हूं, तो 4 स्पेशल क्लासेस में हम लोग ये डिस्कस कर लेते हैं. ओके, हाँ बना लेंगे, आराम से बनेगा. अगर आपने मेरी स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की क्लासेस अटेंड की हैं, मेरी ही नहीं किसी की भी स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की क्लासेस अटेंड की हैं, और अगर आपने अच्छी तरह पढ़ा है तो आराम से आप बना लोगे. टाइमिंग्स देखो, हमारे पास स्लॉट्स कौन कौन से हैं, टाइमिंग्स हमारे पास कौन कौन से हैं. एक तो मैं सोच रहा हूं 10:30 AM टू 11:30 AM. ठीक है, 10:30 AM से 11:30 AM सोच रहा हूं एक मैं. ठीक है, देन 12 PM टू 1 PM, देन 4 PM टू 5 PM, एंड देन 9:30 PM टू 10:30 PM. ठीक है, सिविल वाले भी ज्वाइन कर सकते हैं, बिकॉज दिस क्लास विल बी बेनिफिशियल फॉर सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स ऑल्सो, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये सिविल के भी है. ठीक है, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल जो है वो तो सिविल में भी है. ओके, सो टुमारो वी आर गोइंग टू डिस्कस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स ऑफ एक्ससी टॉपिक वाइज. ओके, देयर विल बी 4 स्पेशल क्लासेस, 10:30 AM टू 11:30 AM, 12 PM टू 1 PM, 4 PM टू 5 PM, एंड 9:30 PM टू 10:30 PM. डील? ओके, 12 PM टू 1 PM आपके टॉम के लेक्चर्स हैं, देख लेना. अगर आप लोग कोशिश कर सकते हो तो अटेंड कर लेना, या फिर आप बाद में रिकॉर्डेड भी देख ही सकते हो. ओके, कोई उसमें इश्यू नहीं है. ठीक है, लेकिन जितने बच्चे आ सकते हैं, जितने ज्वाइन कर सकते हैं, प्लीज ज्वाइन कीजिए एंड टेक द फुल एडवांटेज ऑफ दिस क्लासेस. ओके, टेक द फुल एडवांटेज ऑफ दिस क्लासेस. इज इट क्लियर? ठीक है, तो बेटा टुमारो 4 स्पेशल क्लासेस, कल 4 स्पेशल क्लासेस करने वाले हैं हम लोग सॉम के एक्ससी के क्वेश्चन पेपर्स के टॉपिक वाइज. ओके, सॉम क्लास में एक्ससी होगा ना, सारे क्लास में एक्ससी? हाँ बेटा, सारे क्लासेस में सिर्फ एक्ससी के क्वेश्चन ही डिस्कस करेंगे. ओके, आज 4 बजे भी एक क्लास है, स्पेशल क्लास है. टुडे 4 PM, आज 4 बजे एक स्पेशल क्लास है, एक्सियल स्ट्रेस
इन बोल्ट ड्यू टू बोल्ट प्रीलोड। तो ये वाली क्लास भी आप अटेंड कर लेना। और कल 4 स्पेशल क्लासेस है, टुमारो 4 स्पेशल क्लासेस, एक्ससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर टॉपिक वाइज, ठीक है, टॉपिक वाइज एक्ससी के क्वेश्चन से हम लोग डील करेंगे। इज इट क्लियर? इज इट क्लियर? चलो, तो बेटा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना, so that you will get the notification of all these classes. Okay, I will give you the link of the telegram channel. जिन लोगों ने भी telegram channel अभी तक join नहीं किया है, please join कर लो, ताकि आपको time to time notification मिलती रहे, time to time आपको notification मिलती रहे और आप कोई भी class miss ना करो. Okay, so whenever I will be live, I will put the notification in this. Okay. चलो, सो लेट्स लीव देम। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट डे। ओके, थैंक यू, बाय बाय एवरीवन, बाय, लेट्स मीट टुमारो, बाय।